नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ आपका। हमने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था कि किस प्रकार से रनिया प्रखंड के कुलाब तोपनो टोली में 1 किलोमीटर पैदल चलकर चुआ का पानी पीने के लिए विवश थे ग्रामीण। लेकिन हमारी खबर का असर हुआ है और एक दिन के अंदर 1 साल से खराब पड़े चापाकल को मरम्मत कर बना दिया गया। आप जो है अभी तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ के ग्रामीण खुश हैं और चापाकल से पानी पी रहे हैं। मगर आपको बताना चाहूँगा कि इस क्षेत्र में आज भी कुलाब गांव के कई टोली हैं जहां पर चापाकल नहीं है, कुएं नहीं हैं और कई टोलियों तक सड़कें भी नहीं पहुंच पाई है। इस पर भी अब प्रशासन को, सरकार को काम करना पड़ेगा ताकि इन ग्रामीणों की मदद हो सके और उन्हें किसी भी तरह से परेशानी ना हो।